नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का स्टडी गुरु यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के इसमें हम बात करने इलाहाबाद हाई कोर्ट टाइप टेस्ट मैटर के संबंध में बात करेंगे। दोस्तों ये हिंदी का मैटर है दोस्तों, जो कि हाई कोर्ट टाइप टेस्ट में पूछा गया था। दोस्तों इसमें आपको बता दें, ये मैटर हमको प्राप्त हुआ है दोस्तों। तो ये कुछ मैटर अलग भी हो सकता है जो कि वहाँ पे मिला था। तो दोस्तों इसमें आपको जो मैटर मिला वो बात नहीं है, लेकिन इसमें आपको महत्वपूर्ण बात ये आपको जानना है कि जो इसकी टाइपिंग है दोस्तों, वहाँ पे गेल पे जो टाइप कर रहे हैं, सबसे बड़ी समस्या आ रही है गेल वालों के साथ। ये आ रही है कि सुनने में आया है दोस्तों, जिन लोगों ने टाइपिंग दिया है उन लोगों से मेरी बात हुई। उन्होंने बताया कि टाइपिंग देने में वहाँ पे दिक्कत आ रही है उन लोगों को टाइप में। कुछ लोगों के साथ पहले टाइप कर रहे थे, इंस्क्रिप्ट में भी दिक्कत आई है। और फिर जब इंस्क्रिप्ट वाले लड़कों ने शोर मचाना शुरू किया कि सर टाइप नहीं चल रहा, सही से मैटर नहीं लिख जा रहा है। फिर वहाँ पे उन लोगों ने, जैसे कि आप यहाँ पे लिखना चाह रहे हैं, उन्नतम लिखना चाह रहे हैं, तो अब यहाँ पे डबल ना नहीं बन रहा है। और यहाँ पे आप जैसे साहित्यकार लिख रहे हैं तो आधा ता बनने में दिक्कत आ रहा था दोस्तों। तो इस प्रकार के शब्द, जैसे ये तिरुवल वर्ड लिख रहे हैं, तो इस प्रकार के शब्द जो बड़े शब्द आते थे दोस्तों, वहाँ पे लिखने में दिक्कतें आ रही थी। तो वहाँ पे जिस प्रकार पहले गेल वालों को सही चल रहा था, इंस्क्रिप्ट में कुछ दिक्कत आ रही थी, फिर इंस्क्रिप्ट वालों ने शोर मचाया वहाँ पे दोस्तों सेंटर में। ये सब दोस्तों, उसके बाद जब इंस्क्रिप्ट वालों ने शोर मचाया तो मैट वहाँ पे रोक दिया गया, टाइपिंग फिर से दोबारा कराया गया। तो फिर जब दोबारा टाइप कराया गया तो गेल वालों के साथ दिक्कत आ गई। तो दोस्तों वहाँ पे फिर गेल वाले लड़के ने शोर मचाया, लेकिन कुछ लोगों का नाम नोट करके उन्होंने फिर से कहा कि टाइप करवाएंगे। लेकिन जब टाइप कराने की बात आई वहाँ पे, तो उन लोगों ने टाइप सही से नहीं करवाया, उन लोगों का नाम चेंज कर दिया गया। जब उन लड़कों की जगह दूसरे लड़कों को बुलाया गया, वो भी लास्ट में। तो दोस्तों उन लोगों के साथ गलत हुआ। जिस प्रकार हमारी बात हुई दोस्तों, हम वो सब पूरी जानकारी आपको बता रहे हैं। तो कहीं आपके साथ ऐसा हो तो आप लोग सावधान रहिएगा। वहाँ पे यदि आपका टाइप नहीं हो रहा है मैटर, कि कोई भी आपका दिक्कत आ रहा है टाइप करने में, तो आप तुरंत वहाँ पे कहिएगा कि सर टाइप नहीं हो रहा है, और आप टाइप से हट जाइएगा। क्योंकि जब आप टाइप नहीं देंगे, हट जाएंगे, तो आपको दोबारा मौका उन लोगों को देना ही है। वो आपको दोबारा मौका फिर से देंगे टाइप करने के लिए। यदि आप मैटर वहाँ पे टाइप कर रहे हैं तो आपको फिर से मौका वो लोग नहीं देंगे। लेकिन आप कहेंगे कि सर हम टाइप आधा मैटर टाइप किया और कोई किसी कारण से आपका वहाँ पे मशीनी यंत्र कार्य नहीं कर रहे हैं, टाइप राइटर काम नहीं कर रहा, सही से आपकी टाइपिंग नहीं हो पा रही है, तो कोई भी दिक्कत आ रही तो आप वहाँ पे तुरंत कहिएगा। जैसे कि यहाँ अपने पिछली मैटर हमने आपको पिछला वीडियो दिखाया इंग्लिश मैटर में दोस्तों, वहाँ पे स्पेस का बहुत बड़ा मैटर था दोस्तों इंग्लिश में। यदि आपने नहीं देखा है इंग्लिश वाला वीडियो, तो आप लोग तुरंत जाके प्लेलिस्ट में देख लीजिए कि वहाँ पे इंग्लिश के मैटर में क्या दिक्कतें आ रही थी दोस्तों। डबल स्पेस गैप का मैटर वहाँ पे बहुत ही आ रहा था दोस्तों। और एक बात ये भी हम आपको बता दें इसमें, कि जो मैटर आप लिख रहे हैं दोस्तों स्क्रीन पे, हमने इंग्लिश की वीडियो बता दिया है, लेकिन फ़िलहाल यहाँ पे भी जानकारी दे दे रहे हैं आप लोगों को, क्योंकि आप पूरी जानकारी के लिए उस वीडियो को भी देख लीजिएगा, ताकि आपको और भी जानकारी वहाँ से मिल सकेगी दोस्तों। तो उसमें दोस्तों क्या होता था, आप मैटर लिखना शुरू कर दिए। जैसे आपने लिखा, भारतवर्ष में अनेक प्रांत हैं, हर प्रांत की अपनी अपनी विशेषताएं हैं। अब आपने जैसे यहाँ तक लिखा तो पैराग्राफ यहाँ से चेंज होकर आया, भारत भर के अनेक साहित्यकार अपनी भावनाओं, उन्नतम विचारों को। तो अब जो आप यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों, हमारा जो जो हम आपको बता रहे हैं दोस्तों, उसको ध्यान से समझिएगा। क्योंकि आप यहाँ से लिखने के बाद तुरंत यहाँ पे ये पैराग्राफ चेंज है। तो उसमें क्या होता था दोस्तों, जो आप लिख रहे हैं ऐसे लिखते हुए ये सीधा बिल्कुल ऐसे स्क्रीन पे अंदर छिप जाता था। तो आप क्या टाइप कर रहे हैं मैटर, वो आपको वहाँ पे नहीं दिख रहा है। वहाँ पे होता क्या है दोस्तों, जैसे आप टाइप करते हैं एम एस वर्ड में, आप लोगों ने प्रैक्टिस किया होगा, तो यहाँ पे स्क्रॉल बॉल बना होता है, तो जिसको आप सिलेक्ट करके या एरो के माध्यम से आप ऊपर नीचे आराम से देख सकते हैं। लेकिन वहाँ पे क्या है, नीचे भी स्क्रॉल बॉल बना हुआ, तो जिससे आपको मैटर को इस प्रकार से आपको आगे खिसकाना है, तब आप इस साइड का मैटर देख पाएंगे। नहीं तो आप जो मैटर टाइप कर रहे हैं वो मैटर आपका आगे छिपता चला जाता है। आप क्या टाइप कर रहे हैं, सही है या गलत है, तो आप उसको देख नहीं पाएंगे। तो दोस्तों इसमें कुछ लोगों का कहना है कि आप जैसे कि आपका यहाँ तक लिखे हैं, विशेषताएं हैं, अपनी अपनी विशेषताएं, तो आप यहाँ तक लिखने के बाद तुरंत इंटर प्रेस करके आप अगले मैटर पे भी जा सकते हैं। लेकिन दोस्तों आप थोड़ा बात को हमारी समझिए, जो हम आपको समझाने वाले हैं।
अगर आपने इतना लिखने के बाद इंटर प्रेस कर दिया, मान लीजिए आपने यहाँ तक लिख लिया, आपने हर एक लाइन लिखने के बाद इंटर प्रेस कर दिया। अब आपने मान लीजिए यहाँ लिखना, आपको यहाँ से मान लीजिए जैसे लिखना शुरू किया और यहाँ तक आए, अब की महिमा इनके हर कुरल यानी दोहे में प्रस्फुटित होता है, आपने यहाँ तक लिखा। तो अब यहाँ पर तो आपको इंटर तो देना ही है दोस्तों, क्योंकि यहाँ से तो पैराग्राफ चेंज हो रहा है, क्योंकि आप यहाँ पे देखिए ये दुनिया की प्राणियों में मनुष्यों ही, तो अब यहाँ से आपको नया पैराग्राफ बन रहा है। लेकिन यदि आपने यहाँ भी इंटर दिया, यहाँ भी इंटर दिया, जो आप यहाँ भी इंटर देते आएंगे तो वो तो सेम हर बार की तरह एक पैराग्राफ बनता जाएगा। तो यही एक समस्या वहाँ पे उत्पन्न हो रही दोस्तों, बहुत ही बड़ी समस्या कहेंगे इसको, क्योंकि जो आप मैटर टाइप कर रहे हैं वो आपको दिख ही नहीं पा रहा है कि आप क्या मैटर टाइप कर रहे हैं। तो इसमें आप लोगों को बहुत सावधान रहना है दोस्तों वहाँ पे मैटर टाइप करने समय। आइए हम आपको पूरा मैटर दिखा देते हैं दोस्तों। इस हिंदी के मैटर को आप लोग एक बार ज़रूर टाइप कर लीजिए, क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छे शब्द दिए हुए हैं दोस्तों। यदि आप एक बार, हम इसको आपको पूरा पढ़ के सुना दे रहे हैं एक बार आप मैटर आपको, और इसको आप ज़रूर एक बार टाइप ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छे अच्छे शब्द दिए हुए हैं, आपको हम दिखा देते हैं। जैसे यहाँ से शुरू करें, भारतवर्ष में अनेकानेक प्रांत हैं, हर प्रांत की अपनी अपनी विशेषताएं हैं। भारत भर के अनेक साहित्यकार, अब ये साहित्यकार शब्द, अपनी भावनाओं उन्नतम विचारों को शब्दों में बदल कर गए हैं। उनके विचारों और भावनाओं में जो महानता है वह मनुष्य को यह राह दिखाने का महान काम कर जाती है। दोस्तों मैटर थोड़ा सा आप लोगों को क्लियर कम दिख रहा हो, क्योंकि कुछ ऐसा ही थोड़ा सा स्क्रीन आया था दोस्तों, लेकिन हम आपको पढ़ के सुना दे रहे हैं, आप समझ जाइएगा। जो शब्द आपको दिखेंगे कठिन लग रहे हैं, हम वहाँ पे आपको अंडरलाइन करते जाएंगे, आप उनको टाइप ज़रूर कर लीजिएगा, प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि ना जाने कौन सा शब्द वहाँ पे मिल सकता है। वह मनुष्य को राह दिखाने का महान काम यहाँ पे डबल हो गया दोस्तों, कर जाती है। संत तिरुवल्लुवर भारत के ही नहीं, अब ये शब्द जैसे ये लिया तिरुवल्लुवर, तो ये शब्द थोड़ा सा आपको टफ लगेगा, इसको टाइप करिएगा जरूर। भारत के ही नहीं दुनिया भर के महान संत कवियों में से एक हैं। तमिल जनता की जीवन शैली तथा तमिल जनता की भावनाओं की महिमा इनके हर कुरल यानी दोहे में प्रस्फुटित होता है। दुनिया की प्राणियों में मनुष्य ही सामाजिक प्राणी माना जाता है। सामाजिक प्राणी होने के कारण मनुष्य को एक दूसरे का सहारा जरूर लेना पड़ता है। अकेला मनुष्य जी नहीं सकता, वह समाज के साथ ही जी सकता है। समाज में एक दूसरे की मदद करने की आवश्यकता है। मदद करने मात्र से कोई भी मनुष्य कहलाने योग्य नहीं बनता है। मदद करने और मदद पाने पर कभी उसको कभी नहीं भूलने की आवश्यकता पर संत, अब ये देखिए फिर से रिपीट हुआ, ये तिरुवल्लुवर जो कहते हैं उससे तमिल जनता की जीवन शैली पर भी प्रकाश पड़ता है। संत तिरुवल्लुवर का कहना है कि किसी से किसी भी प्रकार की मदद नहीं पाने पर भी जो दूसरे की मदद करता है उसकी मदद के लिए इकलोक और परलोक दोनों को देंगे तो भी सम नहीं होगा। मदद का मूल्य आंका नहीं जाता। तमिल जनता इसका पालन आज भी करते हैं। समय पर किया गया उपकार चाहे वह जितना भी छोटा हो, उस समय के हिसाब से वह दुनिया से भी बड़ा माना जाएगा। किसी की भी मदद को कभी नहीं भूलना चाहिए। तो दोस्तों ये आप लोग मैटर देख लीजिए, हम और भी इसको थोड़ा सा छोटा कर आपको दिखा देते हैं, जिससे आप यहाँ से स्क्रीनशॉट लेकर के आप बहुत ही आसानी से मैटर को टाइप कर सकते हैं। और जो हमने आपको शब्द को बताया उसको भी टाइप कर लीजिएगा। और कोई भी आपके पास जानकारी है, डाउट है, तो दोस्तों आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और जो लोग टाइप दे चुके हैं, जो लोग वीडियो देख रहे हैं दोस्तों, तो वो अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करेंगे। वहाँ पे किस प्रकार का आप लोगों को टाइप करने पे समस्या आई थी या कोई समस्या नहीं आई थी, तो आप लोग ज़रूर बताइएगा दोस्तों, जिससे अन्य लोगों की भी सहायता हो सकेगी आपके माध्यम से। तो दोस्तों वीडियो आप लोग लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। और दोस्तों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ताकि आपको नए जानकारी आपको लगातार मिलती रहेंगी। ओके, धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।